महादेव बनारस काशीवासी। आज हम लोग पहुँचे हैं वाराणसी के चंदौली क्षेत्र में, जो कि हमारे मित्र का है। पशुपालन किया हुआ है, थोड़ा बहुत वो भी रखा हुआ है, तो हम लोग देखने पहुँच गए कैसे करते हैं, क्या क्या होती हैं। तो अब बहुत अच्छे से रखा हुआ है, बहुत अच्छे अच्छे से पालन पोषण कर रहा है। और थोड़ा सा तो रखा हुआ है, और करें कि ये आगे बढ़े और अपना पशुपालन बढ़ाए, और हो सके तो हम लोग भी आगे चल के पशुपालन करें। अच्छी बात है। और आप लोग से मेरा यही कहना है, मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए।